काय मोदी जी, आपने वो योगी जी ने तो हमारी बांसुरी से नाक कटवा दी। अरे क्या हो गया? जो होगा कि आप ना कछु अयोध्या में चुनाव नहीं जीत पाए। हम तो जा सोची थी कि उत्तर प्रदेश में कम से कम आप 60 सीटें ले आओ, लेकिन आप तो 33 ही पे समेट गए। सॉरी बाबू। सॉरी बाबू, आपने तो अकेली सॉरी बोल दी। हम तो 4 आदमियों में बोलबे लाख नहीं बचे। आपने बांसुरी से नाक कटवा दी। पहले 400 पार के नारे लगा दे, अब 293 पे समेट के ले गए। बाबू अब तुम ही बताओ हम क्या करें? अब एक काम करो, आपके बस की तो कछु रही नहीं है। अगर पार्टी को बचाने हो तो नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री बना दो। हाँ बाबू। अच्छा।